हेलो फ्रेंड्स, लेट्स सी अ काइंड ऑफ फीटल डॉपलर, ओके, विच इज़ कॉमनली यूज फॉर द फीटल बीपीएम और फीटल हार्ट रेट के लिए इसका यूज़ होता है। तो ये बैटरी का यहाँ पे प्लेस है। तो बहुत सारे फीमेल्स आते हैं क्लिनिक्स में, हॉस्पिटल्स में टू नो देयर स्टेटस ऑफ द बेबी, ओके। तो फीटल का हार्ट रेट कम है या ज़्यादा है तो इससे रूल आउट होगा कि फीटल की कंडीशन कैसी है, ओके। फीटल का हार्ट रेट ज़्यादा हो तो फीटल डिस्ट्रेस है। फीटल अगर डेथ होने वाला तो डेफिनेटली फीटल हार्ट रेट कम हो जाएगा। तो ये ऑन का बटन है, यहाँ पे कुछ जेली वगैरह लगाने के बाद जब बेबीज, ये देखिए यहाँ पे लगाने के बाद डेफिनेटली यहाँ पे फीमेल के एब्डोमेन पे रब करना पड़ता है। और रब करने के बाद यहाँ पे आपको बीट पर मिनट यानी बीपीएम में यहाँ पे आपको रीडिंग शो होते हैं, ओके। तो फीटल डिस्ट्रेस, फीटल स्टेटस को फाइंड आउट करने के लिए ये डॉपलर यूज़ होता है। नॉर्मल जो रहता है 140 to 160 बीपीएम रहता है।